दुनिया को मुझसे कारोबार रहता है, पौधों को मेरा इंतज़ार रहता है। धूप में मुझे देखकर मुस्कुराते हैं और पूरा पानी गटक कर ऐसी सौंधी खुशबू से शुक्रिया अदा करते हैं जो ना गेंदे ना गुलाब में मिलती है जो खुशी पौधों के प्यार में, न वो पहली जीत न वो पहले प्यार में मिलती है। क्योंकि लोगों का प्यार तो बस कारोबार होता है, पर पौधों को बस एक गिलास पानी की खातिर आपसे बेइंतहा प्यार होता है।